So, welcome back. Abhi dekhi, excess pay rule 7 of Central Excise Rules 2002. Inke andar provisional assessment hua. Rule 7 ke andar provisional assessment hua. To iske baad final assessment hoga. Department karti hai. Aapko pata hai. And now, yadi provisional assessment mein aapne ज्यादा अमाउंट पे किया तो एक्सेस पे किया तो उसकी तो रिफंड की संभावना है, रिफंड की पॉसिबिलिटी है, सब्जेक्ट टू ऑफ कोर्स डॉक्ट्रिन ऑफ अनजस्ट एनरिचमेंट, बिकॉज सेक्शन 11B, सेक्शन 11B ऑफ सेंट्रल एक्साइज एक्ट डील्स विद द प्रिंसिपल ऑफ डॉक्ट्रिन ऑफ अनजस्ट एनरिचमेंट. मीन्स द पर्सन हु क्लेम्स रिफंड हैज टू जस्टिफाई, हैज टू शो दैट द अमाउंट वॉज spent by him. So the amount was given away by him from his pocket, that he did not collect the amount from the customer. Customer se vasoola nahi, ye to kisi ko burden pass on nahi kiya, ye to prove karna padega, establish karna padega, to isko refund milega. Aur yahan pe to grounds bata hi diya gaya, rule section 18 subsection 5 ke andar to grounds bataye gaye, on what grounds refund can be possible. Let us take a situation where you have paid excess amount and you are justified, means you are eligible to get the refund. So then interest milega nahi milega, to interest milega to interest calculations kaise karte hai, abhi is class mein wo interest calculations dekh lete. So interest calculation ke liye thoda sa gap zyada le lete. So let us assume that date of provisional assessment, say 1st April, आपने पे किया 7 lakh, actually payable on final assessment, let us say final assessment हुआ 25th September, थोड़ा सा long ले रहा हूं, 25th सितंबर को फाइनल असेसमेंट हुआ, तो फाइनल असेसमेंट में पेबल 12 लाख, सो डिफरेंस अमाउंट 5 लाख, सॉरी 17 लाख ले लेते, पेड 17 लाख एंड एक्चुअली एसेस्ड अमाउंट इज 12 लाख रुपीज, तो यानी आपने फालतू पे किया, एक्सेस पे किया 5 लाख रुपया, 17 लाख जमा किया था लेकिन फाइनल असेसमेंट में पता चला कि केवल 12 लाख देने, तो एक्सेस ज्यादा पे किया आपने 5 लाख, एंड यू आर जस्टिफाइड आल्सो, यू आर जस्टिफाइड अंडर सेक्शन 11B एंड यू हैव फाइल्ड एन एप्लीकेशन आल्सो, है ना. सो फाइनल असेसमेंट ये हुआ एंड अप्लाइड फॉर रिफंड 30th सितंबर को अप्लाई किया, रिफंड के लिए अप्लाई करना पड़ता है सेक्शन 11B के अंदर, 30th सितंबर को एप्लीकेशन दे दिया रिफंड के लिए विद ऑल डॉक्यूमेंट्री प्रूफ एवरीथिंग दैट इज एलिजिबल टू गेट द रिफंड. देन इनको डिपार्टमेंट ने क्या किया था, डिले किया, पे कब पे किया, पेड 31st December को, सितंबर अक्टूबर नवंबर, हाँ ओके 31st December को पे किया, तुरंत पे नहीं किया, एप्लीकेशन मिला आराम से बैठे एप्लीकेशन लेके बैठे, 31st December को इन्होंने पे किया, यहाँ पे इंटरेस्ट मिलेगा नहीं मिलेगा ये एग्जामिन करना हमने, मिलेगा तो कितना मिलेगा, इंटरेस्ट कैलकुलेशन यहां कैसे करते हैं, इसको यहां पे मैं कैलकुलेट करूंगा एक्साइज का इंटरेस्ट कैलकुलेशन. एक्साइज के अंदर रिफंड यदि एलिजिबल है कि नहीं, सेक्शन 11B के माध्यम से होगा, सेक्शन 11B के अनुसार इफ यू आर एलिजिबल
you make an application. In this particular case, this SSC did not pass on the burden and he is eligible, he is making an application. As per section 11B, jis din application doge with all supporting documents and proof, us din se lekar 3 months ke andar, 3 mahine ke andar refund karenge bina byaj ke, bina interest ke. 3 mahine se jyada delay ho gaya, if there is a delay beyond 3 months, for that extended delayed period, they will pay with interest. And the rate of interest is just 6%. Usme koi change nahi hai. Luckily, wo kam nahi kiya. Interest rates kam huye, lekin refund ka rate sharma gaye honge ki 6% to kuch bhi nahi hai. Bahut kam hai. Inhone socha ki chalo rehne do. 6% rate of interest ke saath pay karenge. In this particular case, interest milega nahi milega. Ye dekhe, date line mein check karenge. Date line mein check karenge. फर्स्ट प्रोविजनल असेसमेंट हुआ अप्रैल 1 को, इट हैज नो सिग्निफिकेंस. एंड फाइनल असेसमेंट हुआ वो हुआ 25 सितंबर को. बहुत टाइम लिया ना, ले सकते. एंड अब इन्होंने अप्लाई किया, अप्लाइड 30 सितंबर को, रिफंड के लिए एप्लीकेशन दिया डिपार्टमेंट को. एंड आपको मिला एंड पॉइंट रिफंड ग्रांटेड कब, 31 दिसंबर को. This is the story. Interest as per section 11B, as per section 11B, आपको जिस दिन application दोगे उस दिन से counting start होगा. So यहाँ पे गिनती start हो गए from the date of application. यहाँ से calculate करते कितना time हुआ, यहाँ से 3 महीना without interest 3 महीने तक चलेगा, 3 महीने के बाद interest मिलेगा. आप यहां से गिन लीजिए 3 महीना, सितंबर 1 है, सितंबर 2 अक्टूबर, अक्टूबर 2 नवंबर, नवंबर 2 दिसंबर. ओके, 30 सितंबर यानी फर्स्ट अक्टूबर टू 31 अक्टूबर, अक्टूबर टू नवंबर 31 एंड दिसंबर 31. कितने महीने हुए, 3 महीना, क्योंकि फर्स्ट अक्टूबर 30 सितंबर है तो अक्टूबर पूरा महीना, नवंबर पूरा महीना, दिसंबर पूरा महीना, 31 दिसंबर को पे किया. अब इंटरेस्ट मिलेगा क्योंकि 3 महीना हुआ. आप कैलकुलेशन देख लीजिए, पूरा अक्टूबर नवंबर दिसंबर 3 महीना हुआ. तो बियॉन्ड दिस पॉइंट यदि पे करता तो इंटरेस्ट है. Up to 3 months time, no interest is payable. This is as per section 11BB. 11BB के अनुसार date of receipt of application से, date of receipt of application से 3 महीने तक without interest pay करेंगे, no interest. So यहाँ पे केवल principal amount, जो amount है 5 लाख रुपया फालतू मिला, 5 लाख रुपया मिलेगा. यहाँ interest एक पैसा भी नहीं मिलेगा. And मान लीजिए अगले साल 20 जान को पे किया तो 20 डेज के लिए इंटरेस्ट मिलेगा. दट टू 6%. 20 डिवाइडेड बाय 365 इंटू 5 लाख्स इंटू 20 डिवाइडेड बाय 365 एंड 6% इंटू 5 लाख्स, दट इज द स्टोरी. तो प्रोविजनल असेसमेंट है तो फ्रॉम द डेट ऑफ प्रोविजनल असेसमेंट अगला जो पेमेंट पीरियड है, पेमेंट ड्यू डेट से के इंटरेस्ट कैलकुलेशन स्टार्ट होते हैं, वो भी 15% कुछ कम नहीं है. देना है तो 6% के हिसाब से, वो भी कब देंगे, 3 मंथ्स के बाद देंगे, आफ्टर 3 मंथ्स. दिस इज द स्टोरी अबाउट एक्साइज. एंड सेम स्टोरी अभी कस्टम्स में अप्लाई करके देखेंगे. कस्टम्स में कैसे करते हैं, कस्टम्स में इंटरेस्ट कैलकुलेशन सेक्शन 18(5)
सेक्शन 18(5) में एलिजिबिलिटी दिया गया, इफ यू आर एलिजिबल देन यू अप्लाई फॉर रिफंड। तो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया सेक्शन 18(5) के अनुसार, नंबर वन, आपने बर्डन पास ऑन नहीं किया, किसी और कस्टमर से वसूला नहीं, किसी को बर्डन पास ऑन नहीं किया, या आप इंडिविजुअल पर्सनल यूज के लिए ले आ रहे हो, तो पर्सनल यूज के लिए तो आप एलिजिबल है, क्योंकि बर्डन पास ऑन करोगे नहीं, कमर्शियल एक्टिविटी नहीं है, पर्सनल यूज के लिए लाए हो, या ड्यूटी ड्रॉबैक अमाउंट है तो ऑटोमेटिकली मिलेगा, या एक्सपोर्ट किया आपने, सेक्शन 26 के अंदर एक्सपोर्ट ड्यूटी का रिफंड मांग रहे हो विद इन द स्टिपुलेटेड पीरियड एंड सब्जेक्ट टू फुलफिलमेंट ऑफ कंडीशंस गिवन अंडर सेक्शन 26, आपको मिलेगा। बायर है ऑफकोर्स, ही डिड नॉट पास ऑन द बर्डन, इस तरह कंडीशंस है, वो कंडीशन सेटिस्फाई हो रहा तो आप एलिजिबल है, लेकिन फिर भी आपको इंटरेस्ट कब मिलेगा, लुक एट द डेट लाइन, इंटरेस्ट विल बी फ्रॉम द प्रोविजनल असेसमेंट का एक डेट होता है, फाइनल असेसमेंट का एक डेट होता है। इंटरेस्ट इज पेएबल एट 6% फ्रॉम द डेट ऑफ फाइनल असेसमेंट, तब क्या होगा, यदि फाइनल असेसमेंट से पे करना पड़े तो क्या होगा, इन दिस पर्टिकुलर केस फाइनल असेसमेंट से पे करना पड़े तो 25th सितंबर है, ओके 25th सितंबर है, एंड 25th सितंबर से फिर आगे इनको पे करना है, लेकिन रिफंड के लिए तो टाइम लिमिट है, इट इज पेएबल फ्रॉम द फाइनल असेसमेंट। तो जब तक फाइनल असेसमेंट होगा नहीं तब तक तो आपकी लायबिलिटी स्टार्ट ही नहीं होती। देखिए प्रोविजनल असेसमेंट में कैसे कर रहे हैं कस्टम्स में, प्रोविजनल असेसमेंट में फ्रॉम द फर्स्ट डेट ऑफ द प्रोविजनल असेसमेंट, प्रोविजनल असेसमेंट 30 तारीख को हुआ, कानी 1 तारीख से इंटरेस्ट कैलकुलेट करते टिल द डेट ऑफ पेमेंट, फाइनल असेसमेंट वही रिफंड करना पड़े तो यू हैव टू वेट टिल फाइनल असेसमेंट, एंड फाइनल असेसमेंट के बाद टैक्स लायबिलिटी अरेज होता है, दैट टू 6% रेट ऑफ इंटरेस्ट है। ये देखिए too much. Anyway, that is how interest aspect is taken care of under excise and customs. And as far as service tax is concerned, abhi service tax ka kya hoga refund ka? Same provision, section 11B, section 11B and section 11BB, section 11B, 11BB, BB interest ke liye, ye लायबिलिटी पॉइंट ऑफ लायबिलिटी के लिए सेक्शन 11 बी एंड ये सेक्शन 11 बी भी, ये दोनों सर्विस टैक्स के लिए एज इट इज एप्लीकेबल है। सर्विस टैक्स में अलग से कोई रिफंड के लिए रिफंड और इंटरेस्ट इन द कॉन्सिक्वेंस ऑफ रिफंड अंडर प्रोविजनल असेसमेंट व्हाट एवर इट इज अलग से नहीं है। सो इसीलिए ऑल द प्रोविजंस अंडर सेक्शन 11 बी एंड 11 बी भी ऑफ एक्साइज आर applicable to central service tax also, service tax ka alag se nahi hai, same principles wahan service tax ke liye apply karte hain, okay।